हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब दोस्तों। मेरा नाम है मोहम्मद नासिर और आप मेरे साथ देख रहे हैं टेक्निकल नासिर में। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि 500 से ज़्यादा जो है साउंड इफेक्ट जो है आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा ताकि आप लोगों को समझ आ सके कि कहां से डाउनलोड करें। दोस्तों अगर आपने 500 से ज़्यादा साउंड इफेक्ट यूज़ करने हैं ना, मैं यहाँ पे ऐड भी कर दूँगा, ठीक है। तो इसका जो लिंक होगा ना वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप क्लिक करके जो है सारे के सारे जो है साउंड इफेक्ट को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए आप जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, लिंक पे क्लिक करें और वहाँ से डाउनलोड करें। आने वाली तब तक